Hello students, welcome back. Welcome to Easy Biology Tutorials. Today we are going to start with the new topic, that is sex determination, and this is the topic that is included in the chapter Principles of Inheritance and Variation. Yes, today's topic is sex determination, and हमें बहुत ही अच्छे से पता है कि जो sex determination वाला topic है that is related to the male and the female and to the sex chromosomes. The male and the female and the sex chromosomes. So there is an X chromosome and there is a Y chromosome. These both chromosomes are known as the sex chromosomes. And today we are going to deal with this topic in detail. सबसे पहले we should be knowing about what exactly are the chromosomes. There are two types of chromosomes, and in detail about the types of chromosomes. So see, the chromosomes that are involved in sex determination are called sex chromosomes. Sex chromosomes are also known as the LO zones. Students, हमारे chromosomes हैं वो दो types के होते हैं. The first type is the autosomes, and next type is the LO zone. The chromosomes that are involved in sex determination are called sex chromosomes. They include the X and the Y chromosome. The X and the Y chromosome of a human being are known as the sex chromosomes. Autosomes are the chromosomes other than the sex chromosomes. Number of autosomes is same in males and the females. The number of autosomes are same in males and females, and of course the number of sex chromosome is also same, but the composition of sex chromosome is not same in the male and the female. So आपको ये चीज याद रखनी है कि जो autosomes हैं, autosomes are the types of the chromosomes that are not related with the sex determination. On the other hand, जो sex chromosomes हैं, these are the chromosomes that are related with the sex determination or determining the sex of an organism. और मेलनेस और फीमेलनेस से रिलेटेड है. हैंकिंग इन 1891 स्टडीड स्पर्मेटोजेनेसिस इन सम इंसेक्ट्स एंड ऑब्जर्व दैट 50% ऑफ स्पर्म्स रिसीव्ड अ न्यूक्लियर स्ट्रक्चर आफ्टर स्पर्मेटोजेनेसिस एंड अदर 50% ऑफ स्पर्म डिड नॉट रिसीव इट. हैंकिंग कॉल्ड दिस स्ट्रक्चर एज द एक्स बॉडी. And now it is known as the X chromosome. Hanking ने क्या देखा था? Insects के अंदर उसने observation की थी. Insects के पास भी X and Y chromosomes होते हैं. उसने देखा था कि 50% of the sperm received a nuclear structure after spermatogenesis, and other 50% did not observe that nuclear structure. And उसने X chromosomes को बोला. उसने बोला sperms के अंदर आधे स्पर्म्स के अंदर एक्स क्रोमोसोम होता है, आधे स्पर्म्स के अंदर एक्स क्रोमोसोम नहीं होता है. मतलब जो स्पर्म्स के अंदर एक्स क्रोमोसोम नहीं होता है, उन स्पर्म्स के अंदर क्या होता है? बेसिकली वाई क्रोमोसोम होता है. सो लेट अस नाउ सी द मैकेनिज्म ऑफ सेक्स डिटर्मिनेशन. देयर आर थ्री मैकेनिज्म्स ऑफ डिटर्माइनिंग अ सेक्स इन एन ऑर्गेनिज्म. द एक्सएक्स एंड द एक्सओ मैकेनिज्म दैट इज यूज्ड इन मोस्ट ऑफ द इंसेक्ट्स. The XX and the XY mechanism that is used in Drosophila. Let me write it for you. The XX and the XO in the insects like a grasshopper. Students, यहाँ से direct question बन रहा है, तो please इसको ध्यान से देख लेना. This is the Drosophila type, and this is in the birds. बर्ड्स के अंदर जेड क्रोमोजोम होता है एंड जेड डब्ल्यू क्रोमोजोम होता है. ठीक है, ये होता क्या है बेसिकली, हम इसके बारे में आगे जाके देखने वाले हैं इन डिटेल. ओके, तो द मैकेनिज्म ऑफ sex determination.
The first type is XXXO mechanism. XXXO mechanism में क्या होता है? Male is heterogametic, that is XO. Gametes with X and a gamete without X. ठीक है? इन सेक्स के अंदर उसने क्या देखा था? X bodies को देखा था कि आधे sperms के पास X होते हैं, आधे sperms के पास X नहीं होते हैं. ठीक है? बेसिकली एक्स ओ टाइप इज कि मेल्स के अंदर सिर्फ एक ही सेक्स क्रोमोजोम होता है एंड फीमेल्स के अंदर दो एक्स क्रोमोजोम्स प्रेजेंट होते हैं. दैट डिफाइन्स द मेलनेस और द फीमेलनेस. सो फीमेल इज होमोगैमेटिक, दैट इज इट इज हैविंग टू एक्स क्रोमोजोम्स एंड ऑल द गैमेट्स आर विद एक्स क्रोमोजोम्स. देयर इज नो गैमेट दैट इज विदाउट एक्स क्रोमोजोम. Many insects such as grasshoppers are having such kind of sex determination. That is, the male is heterogametic, it is having X and the 50% of sperms are having X, 50% of sperms are having no X. The next mechanism is the X and the Y mechanism, XX and the XY mechanism. This kind of sex determination is present in the case of human beings as well as the Drosophila. Male is a heterogametic, that is male is consisting of two chromosomes and these two chromosomes are different in structure, the X and the Y chromosome. And the female is a homogametic. Female consists of the same kinds of chromosomes. For example, human being and Drosophila. These are the organisms that are having the XX and the XY type of mechanism. Human and Drosophila. Same. As in XX and XY, दोनों में क्या है? XO and XXXY mechanism में male जो है वो heterogametic होते हैं. They consist of one X and one Y, either no X chromosome. Female में दोनों cases में क्या है? दो X chromosomes present होते हैं. The next mechanism is ZZ and ZW mechanism. Male is homogametic, that is ZZ, and in this ZZ kind of sex chromosome determination, basically, इस केस में क्या होता है? इस केस में जो फीमेल है वो क्या है? हेटरोगैमेटिक है, एंड जो मेल है वो क्या है? होमोगैमेटिक है. दिस काइंड ऑफ मैकेनिज्म इज फाउंड इन बर्ड्स. मेल इज होमोगैमेटिक एंड फीमेल इज हेटरोगैमेटिक, दैट इज जेड एंड डब्ल्यू क्रोमोजोम्स. Structure of Z and Z chromosomes and Z and W chromosomes आप देख सकते हो. Basically, what is the difference between X and Y? X का structure है वो X को resemble करता है, लेकिन in the birds the structure of this chromosome is resembling the Z structure. So the next thing is the XX and the XO and the XY mechanism show male heterogamety. That is, male are having heterogametes in the XX and the XO type, and in the ZZ and ZW type mechanism, females are heterogametic, and females are showing heterogametes. The next thing we can talk about is the sex determination in human beings. As you can see, students, in this diagram, this is the father and this is the mother. Father is having XY and mother is having XX. Both the gametes segregate during the gamete formation, and when they fertilize, daughter is formed when X of the male is fertilized with the X of the female, and son is formed when Y of the male is fertilized with the X of the female. ठीक है? So in this way, daughter and son has the probability of 50%. 50% chances of being a daughter
and 50% chances of being a son. Human beings has 23 pairs of chromosomes. In this, 22 pairs are of autosomes, and there is one pair of sex chromosomes, that is the X and the Y chromosome. A pair of X chromosome is present in the female. Female kya hai? Homogametic hai. They are having the same chromosomes, that is the XX chromosomes. X and Y chromosomes are present in male. Thus, this means that the male is heterogametic. During spermatogenesis, male produce two types of gametes, that is 50% is X and the 50% is Y chromosomes. On the other hand, female produce only one kind of ovum, and all the kinds of ovum are having X chromosome. There is an equal probability of fertilization of ovum with the sperm carrying either X or Y chromosome. There is equal probability of having the chances either male or female. It is based on number of sets of chromosomes as an individual receives. Sex determination means ki chromosomes ka number dekke hum determine kar sakte hain whether the being organism is to be a male or the being organism is to be a female. It is based on the number of sets of chromosomes as an individual receives. Fertilized egg develops as a female, and in honeybees, an unfertilized egg develops as a male or a drone. This is called parthenogenesis. Agar jo egg hai wo fertilize kar gayi and unka jo chromosome number hai wo double ho gaya, to wo kya banenge? Queen, matlab ki female honeybees banenge. And if there is no fertilization in the eggs, then they result in the drone, that is male honeybee formation. And drone ki formation ke process ko, kyunki jo drone hai wo kaise form ho raha hai without fertilization, drone ki formation ke process ko parthenogenesis bhi bola jata hai. Therefore, the females are diploid in the case of honeybees, and the males are haploid in the case of honeybees, and this is called as haplodiploid sex determination system. Is system ke andar the male produce sperm by mitosis and the females produce eggs with the help of meiosis. In this, they do not have a father and thus cannot have sons, but can have a grandfather and can have grandsons. इस चीज का क्या मतलब हुआ कि जो unfertilized egg थी उसने क्या किया था? स्पर्म फॉर्मेशन उसने क्या किया था? मेल की फॉर्मेशन को किया था. अब मेल ने स्पर्म बनाएगा और स्पर्म जब भी फर्टिलाइज करेगा तो वो क्या बनाएगा? फीमेल ही बनाएगा हर केस में. लेकिन इसीलिए यहाँ पे बोला गया कि उनके फादर्स नहीं थे तो सन्स भी नहीं हो सकते, बट इनके ग्रैंड फादर्स थे एंड ग्रैंड सन्स भी हो सकते हैं. ये एनसीईआरटी की लाइन है. दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग लाइन एंड ये बहुत ही लॉजिकल लाइन है. ये आपको समझना पड़ेगा. चाहे जो मेल्स हैं वो स्पर्म फॉर्मेशन कर रहे हैं, लेकिन अगर स्पर्म ने फर्टिलाइज किया तो वो क्या करेगा? एग, वो हमेशा हर केस में क्वीन फॉर्मेशन करेगा, फीमेल फॉर्मेशन करेगा. किसी भी केस में वो मेल फॉर्मेशन नहीं कर सकता. हालांकि जो क्वीन है
क्वीन हमेशा एग्स ले करती है एंड एग्स ले करती है, अगर वो फर्टिलाइज नहीं करेंगी तो वो किस में चेंज होंगी, वो मेल के अंदर ही चेंज होगी। एंड इस टाइप के सेक्स डिटर्मिनेशन के सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, हैप्लो डिप्लॉयड सेक्स डिटर्मिनेशन सिस्टम। नाउ लेट अस कम टू द पार्ट 7 ऑफ दिस चैप्टर एंड दिस इज नोन एज द म्यूटेशन। यहाँ पे म्यूटेशन के अंदर आपको डीएनए दिख रहा है, डीएनए इज द नॉर्मल डीएनए, लेकिन अगर डीएनए के बेस पेयर के अंदर, डीएनए के माइक्रो स्ट्रक्चर के अंदर कोई भी किसी भी टाइप का चेंज हो जाए तो उस चीज को हम क्या बोलते हैं, म्यूटेशन। एंड म्यूटेशंस आर द फंक्शनल थिंग्स फॉर इवोल्यूशन। म्यूटेशन इट इज अ सडन हेरिटेबल चेंज अकरिंग इन द डीएनए सीक्वेंसेस। डीएनए सीक्वेंसेस के अंदर कोई ऐसा चेंज होना जो हेरिटेबल है, जो इनहेरिट करेगा, जो आगे जाके भी नेक्स्ट जनरेशन में एक्सप्रेस होगा। दैट रिजल्ट्स चेंजेस इन द जीनोटाइप एंड द फीनोटाइप ऑफ एन ऑर्गेनिज्म। वो ऑर्गेनिज्म का जीनोटाइप भी चेंज कर देता है एंड ऑर्गेनिज्म का फीनोटाइप भी चेंज कर देता है। इस चीज को हम क्या बोलते हैं, म्यूटेशन। रिकॉम्बिनेशन एंड म्यूटेशन लीड टू वेरिएशन इन द डीएनए। रिकॉम्बिनेशन हो रही है चाहे म्यूटेशन हो रही है, ये दोनों चीजें ही क्या कर रही हैं, डीएनए में वेरिएशन, डीएनए में चेंज को रिजल्ट कर रही है। देयर आर टू टाइप्स ऑफ म्यूटेशन। द फर्स्ट काइंड ऑफ म्यूटेशन इज नोन एज द पॉइंट म्यूटेशन एंड द नेक्स्ट काइंड ऑफ म्यूटेशन इज नोन एज द फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन। स्टूडेंट्स पॉइंट म्यूटेशन इट इज अ म्यूटेशन ड्यू टू चेंज इन अ सिंगल बेस पेयर ऑफ डीएनए। एक पॉइंट के अंदर ही चेंज हो गया तो उसको क्या बोल देंगे, पॉइंट म्यूटेशन। फॉर एग्जाम्पल सिकल सेल एनीमिया। सिकल सेल एनीमिया का ओरिजिनल सीक्वेंस क्या होता है, टी ए ए सी टी, लेकिन पॉइंट म्यूटेशन कैसे हो जाती है, टी ए ए सी सी, टी की जगह यहाँ पे सी आ गया और उसने क्या कर दिया, पॉइंट म्यूटेशन कर दिया। इसी पॉइंट म्यूटेशन की वजह से क्या हो गई, इस बच्चे को बीमारी हो गई जिसका नाम है सिकल सेल एनीमिया। एंड इसी वजह से बहुत सारे प्रोटीन्स का जो लेवल है वो क्या हो रहा है, वो चेंज हो रहा है, उसका एक्सप्रेशन चेंज हो रहा है एंड इट इज लीडिंग टू म्यूटेशन विच इज कॉजिंग अ डिसीज। देखो पॉइंट म्यूटेशन हमारी तीन टाइप्स की हो सकती है, साइलेंट मतलब म्यूटेशन हुई है लेकिन उसका कोई एक्सप्रेशन नहीं हुआ, नॉनसेंस मतलब उसका प्रोटीन एक्सप्रेशन हुआ है लेकिन प्रोटीन एक्सप्रेशन होने के साथ मुझ में कोई फर्क नहीं पड़ा, एंड मिस सेंस। मिस सेंस का मतलब है म्यूटेशन हो गया एंड उसने मुझे भी क्या कर दिया, इफेक्ट कर दिया, उसके प्रोटीन के एक्सप्रेस होने के तरीके ने मुझे भी इफेक्ट कर दिया। The next kind of mutation is the frame shift mutation. It is the deletion or insertion of a base pair resulting in the shifting of DNA sequences. DNA के एक से ज्यादा सीक्वेंस में डिलीशन होने से या एडिशन होने में जो सारा फ्रेम है वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। जैसे कि स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो, बीस्ट है, बीस्ट की जगह एफ लग गया, फीस्ट हो गया। बीस्ट में आर लग गया, वो ब्रेस्ट बन गया। बी में जो आर है और ए है वो एक्सक्लूड हो गया तो क्या बन गया, बेस्ट बन गया। एंड बेस्ट में एस की जगह ए आ गया तो वो क्या बन गया, बीट्स बन गया। ठीक है, मतलब दीज आर मेनी काइंड ऑफ म्यूटेशंस। द नॉर्मल काइंड, नॉर्मल में कोई सब्स्टिट्यूट कर दिए, जैसे एफ को, जैसे बी को एफ ने सब्स्टिट्यूट कर दिया, दिस इज अ काइंड ऑफ सब्स्टिट्यूशन। इंसर्जन मतलब कुछ इंसर्ट हो गया, डिलीशन मतलब कोई ना कोई पॉइंट डिलीट हो गया, इन्वर्जन मतलब कुछ ना कुछ उल्टा हो गया, जैसे एस और टी क्या हो गए, टी और एस हो गए, तो उसने भी क्या कर दिया, पूरा का पूरा मतलब चेंज कर दिया। जैसे ये वर्ड्स के अंदर मतलब चेंज हो रहा है, वैसे ही हमारे डीएनए सीक्वेंसेस में जब सीक्वेंस चेंज हो सकता है, सीक्वेंस सब्स्टिट्यूट हो सकता है, इंसर्ट हो सकता है, डिलीट हो सकता है या इन्वर्ट हो सकता है, तो इसी प्रोसेस के साथ क्या हो जाते हैं, हम में चेंजेस हो जाते हैं एंड दीज चेंजेस कैन बी हार्मफुल टू अस। इट इज द डिलीशन और इंसर्शन ऑफ बेस पेयर
resulting in the shifting of DNA sequences. Loss or gain of DNA segment cause chromosomal abnormalities or chromosomal aberrations. Chromosomal aberrations are seen in cancer cells. कैंसर सेल्स के अंदर क्रोमोसोमल एबरेशंस हो जाती हैं, इंसर्शन डिलीशंस या कोई और प्रॉब्लम हो जाती है जिसकी वजह से वो क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं एंड हमें क्या हो जाता है, कैंसर हो जाता है. नेक्स्ट थिंग इज म्यूटेशन के अंदर नेक्स्ट थिंग है म्यूटाजेंस. म्यूटाजेंस आर द केमिकल्स, फिजिकल और केमिकल एजेंट्स दैट इंड्यूस अ म्यूटेशन. जो चीज म्यूटेशन कॉज करवा दे उसको क्या बोलते हैं, म्यूटाजन बोलते हैं. ये म्यूटाजन दो टाइप्स के हो सकते हैं. द फर्स्ट टाइप इज द फिजिकल एंड नेक्स्ट टाइप इज द केमिकल. द फिजिकल म्यूटाजन है, ये है यूवी रेडिएशन, अल्फा बीटा गामा रेज एंड एक्स रेज. दीज काइंड्स ऑफ म्यूटेजन आर नोन एज द फिजिकल म्यूटाजन. केमिकल म्यूटाजन आर मस्टर्ड गैस, फिनोल, फॉर्मेलिन, एसिटिक एसिड, फॉर्मिक एसिड, अमोनिया एक्सेट्रा. ये जो चीजें हैं इनको केमिकल म्यूटेजन्स कहा जाता है क्योंकि ये क्या कर देते हैं, ये एक टाइप के केमिकल्स हैं एंड ये हमारे डीएनए के अंदर क्या कर देते हैं, म्यूटेशंस कर देते हैं, म्यूटेशंस कॉज कर देते हैं जिससे हमें क्या हो जाती है, कोई ना कोई डिसीज हो जाती है. ये म्यूटेजन्स फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन भी करवा सकते हैं एंड नॉर्मल पॉइंट म्यूटेशन भी करवा सकते हैं. The next thing, pedigree analysis. Pedigree analysis क्या होता है students? कि एक बच्चे से हम उसके पूरे family का family tree बना लेते हैं. किस मतलब कि उनके maternal as well as paternal family सबका क्या लिख लेते हैं, history लिख लेते हैं and this thing is known as the pedigree analysis. Pedigree analysis is a very important part of your chapter and it is included in our syllabus as well. इसमें से बहुत सारे questions आते हैं तो pedigree analysis को अच्छे से समझ लेना. In human, control crosses are not possible, so the study of family history about inheritance is used. Inheritance के लिए देखो एनिमल्स में तो हम क्या कर लेते हैं, अपनी मर्जी से, जैसे टॉल को टॉल से ब्रीड करवा दिया, टॉल को स्मॉल से ब्रीड करवा दिया, लेकिन ये चीजें हम ह्यूमन बीइंग्स में नहीं कर सकते हैं. इसीलिए हम क्या यूज करते हैं, पेडिग्री एनालिसिस यूज करते हैं. सच एन एनालिसिस ऑफ जेनेटिक ट्रेट्स इन अ सेवरल जनरेशंस ऑफ अ फैमिली इज कॉल्ड पेडिग्री एनालिसिस. बहुत सारी जेनेटिक ट्रेट्स का, बहुत सारे जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक्स का जनरेशन टू जनरेशन हम एनालिसिस करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, पेडिग्री analysis. The representation or chart showing family history is called family tree or pedigree. The representation or chart showing the family history is called family tree or pedigree. Pedigree hota kya hai basically? Pedigree is the family tree of a organism, of a human being. In human genetics, pedigree study is utilized to trace the inheritance of a स्पेसिफिक ट्रेट, एबनॉर्मलिटी ऑफ और डिसीज. जैसे सपोज किसी को कोई प्रॉब्लम है तो डॉक्टर्स क्या करते हैं, डॉक्टर्स पूछते हैं क्या ये प्रॉब्लम आपके पेरेंट्स को भी थी, क्या ये प्रॉब्लम आपके ग्रैंड पेरेंट्स को भी थी, क्या ये प्रॉब्लम ग्रैंड पेरेंट्स के पेरेंट्स को भी थी, या फिर ग्रैंड पेरेंट्स के बच्चों को थी, या फिर उनके कोई और सिबलिंग्स को या कजन्स को थी. ये जो बीमारी है वो आपको ही है या बाकियों को भी है. तो इन चीजों, इन क्वेश्चंस के आंसर्स को देने से हमें क्या पता चल जाता है, हमें पता चल जाता है कि ये जो बीमारी है हमारे घर में ये चल रही है फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन. दैट्स व्हाई द रिप्रेजेंटेशन और चार्ट शोइंग फैमिली हिस्ट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द जेनेटिक स्टडी एंड यूज टू ट्रेस द इनहेरिटेंस ऑफ अ स्पेसिफिक ट्रेट, एबनॉर्मेलिटी और अ डिसीज. The next thing is symbols used for pedigree analysis. जो मेल के लिए है स्क्वायर शेप, फीमेल के लिए है राउंड सर्कल. अफेक्टेड इंडिविजुअल्स को हम कलर कर देते हैं, हम डार्क कलर से शो कर देते हैं, शेडिंग शो कर देते हैं.
मेटिंग को हम शो करते हैं, मेटिंग या मैरिज को हम बिटवीन अ हॉरिजॉन्टल लाइन से शो करते हैं. मेटिंग बिटवीन कजन्स को हम कैसे शो करते हैं, विद द हेल्प ऑफ डबल लाइन बिटवीन देम टू इंडिकेट अ डिफरेंस ऑफ मैरिज. पेरेंट्स एंड चिल्ड्रंस को हम कैसे शो करते हैं, वर्टिकल लाइंस से शो करते हैं. एंड पेरेंट्स विद इफेक्टेड चिल्ड्रन को हम कैसे शो करते हैं, विद शेडिंग बिटवीन द चिल्ड्रन. एंड पेरेंट्स ऑफ अनस्पेसिफिक डिसीज या कितने नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग्स हैं उसको हम सर्कल के, स्क्वायर के, या ये हेक्सागन या ये रोम्बस के बीच में नंबर लिख के शो कर सकते हैं. सो दिस इज द बेसिक थिंग. नाउ अप टू द लास्ट टॉपिक ऑफ पेडिग्री एनालिसिस. पेडिग्री एनालिसिस हेल्प्स टू अंडरस्टैंड whether a trait is dominant or a recessive. कि अगर वो ज्यादा ज्यादा एक्सप्रेस हो रहा है तो ये बता रहा है कि कोई भी ट्रेट है दैट इज डोमिनेंट, जैसे कि मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी. एंड जैसे कि सिकल सेल एनीमिया है दैट इज अ रिसेसिव डिजीज, तो ये कैसे शो गया, या अनइफेक्टेड पेरेंट्स में भी इफेक्शन शो हो गई है, तो ये क्या शो कर रहा है कि दिस इज रिसेसिव ट्रेट. सो इसी तरीके से हमें पता चल जाएगा कि कोई भी बीमारी है वो डोमिनेंट है या रिसेसिव है. एंड इन दिस केस वी कैन कम टू नो. स्टूडेंट्स, द स्टोरी ऑफ क्वीन विक्टोरिया. क्वीन विक्टोरिया वॉज अ कैरियर ऑफ हेमोफिलिया. सो हर फैमिली पेडिग्री शो मेनी हेमोफिलिक डिसेंडेंट्स. क्योंकि क्वीन विक्टोरिया को खुद को हेमोफिलिया नहीं था, लेकिन उसके बहुत से बच्चों को बहुत सी सक्सेसिव जनरेशंस में क्या है, हेमोफिलिया रीअकरिंग हुआ है. सो हेमोफिलिक इज अ रिसेसिव डिसीज एंड द अनइफेक्टेड पेरेंट्स कैन प्रोड्यूस इफेक्टेड ऑफस्प्रिंग्स. ओके स्टूडेंट्स, सो दैट वाज ऑल अबाउट टुडेस क्लास. आई होप यू गॉट इट. थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे.